अस्सलाम वालेकुम। केरला स्पाइसेस में स्वागत है। आज इजी और टेस्टी कुबूस बनाते हैं। इस बनाने के लिए 300 ग्राम मैदा, 1.5 कप गरम पानी, ज़्यादा गरम नहीं, थोड़ा गरम पानी, ज़्यादा नहीं चाहिए, थोड़ा गरम, साल्ट, शुगर 1 टीस्पून, ईस्ट 1.5 टेबल स्पून। इस ग्लास में 1.5 टेबल स्पून ईस्ट, 1 टीस्पून शुगर, ज़्यादा गर्मी नहीं, थोड़ा गर्म पानी, हाफ ग्लास तक। फिर मिक्स करेगा, 20 मिनट तक वेट करके बनाएगा। इसी तरह 20 मिनट तक रखेगा। थोड़ा बड़ा ग्लास है अच्छा, नहीं तो ये ऊपर आएगा। इतना रख के बंद करेगा। बड़ा ग्लास है अच्छा, ये ऊपर आएगा, ईस्ट मेल्ट आए तो ऊपर आएगा। 20 मिनट के बाद ईस्ट इतना ऐसा आया, बड़ा ग्लास में रखो। तो आपको सभी को देखने के लिए मैं नीचे प्लेट रखा इसी तरह का। बड़ा ग्लास में तो मुश्किल नहीं, ये तो ऐसा आया, पूरा बाहर आता है। फिर ये इसमें मैदा में थोड़ा इतना बस साल्ट डालकर ये ईस्ट मिक्स इसमें डालेगा। फिर मिक्स करेगा। ईस्ट का फॉर्म पूरा इसमें डालकर ऐसा करके फिर नॉर्मल वाटर है ना, ये भी डाल के देखेगा। ये हाफ ग्लास में अभी डाला, पूरा हाफ ग्लास पूरा इसमें डाला, देख के पूरा मिक्स करेगा। ये टाइम 1 टीस्पून ऑलिव ऑयल, 1 टीस्पून नहीं तो टेबल स्पून, कैसा चाहिए उतना तक। अभी मैं 1 टीस्पून डाला। ऑलिव ऑयल नहीं तो सनफ्लावर ऑयल, ऐसा डाल के मिक्स करेगा। मैं ऑलिव ऑयल डाला, ऑलिव ऑयल है अच्छा। ऑलिव ऑयल नहीं तो सनफ्लावर ऑयल डाल, 1 टीस्पून बस है। फिर पूरा ऐसा मिक्स करेगा। थोड़ा टाइम मिक्स करने को चाहिए। पूरा पानी डाल के, पानी थोड़ा थोड़ा डाल के देखो। ये लूज ज़्यादा देखा तो थोड़ा भी मैदा डालो, फिर भी ऐसा डो मिलता है। ये एक ऐसा मिलता है ना। फिर एक कॉटन कपड़ा में कॉटन टर्की ऐसा करके थोड़ा ऑलिव टच करके ऐसा कर, फिर एक कॉटन टर्की इसमें बंद करेगा 2 आवर्स तक। अच्छा डो मिलता है। फिर ऐसा एक बर्तन से ऐसा बंद करें। 2 आवर्स के बाद, 2 घंटे के बाद देखेगा। ये 2 घंटे के बाद ऐसा मिलता है, पूरा ऊपर आता है। ये पूरा ऐसा करके एक बार भी मिक्स करेगा। ये टाइम थोड़ा मैदा डाल के देखेगा। 1 टेबल स्पून तक डाल के देखेगा। ये पूरा एक बार भी मिक्स करेगा। ये बबल आएगा ऊपर इसमें, ये पूरा
थोड़ा टाइम मिक्स करके फिर बनाते हैं। पूरा मिक्स करके ऐसा डो मिला। ये डो को एक एक ऐसा ऐसा करके एक एक निकाल के इतना बस है। बनाते हैं थोड़ा मैदा डाल के बनाते हैं। थोड़ा थोड़ा मैदा डाल के ऐसा ऐसा राउंड शेप में, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा नहीं चाहिए ज़्यादा, थोड़ा थिक से बनाते हो ऐसा बनाते हैं। पैन गर्म करने के बाद फुल में रख के पैन गर्म करने के बाद मीडियम रखेगा, फिर बनाते हैं। तेल नहीं, कुछ नहीं चाहिए। ऐसा ऐसा बबल आए तो ऐसा भी डालेगा। ऐसा ऐसा बनाते हैं। तेल नहीं, कुछ नहीं चाहिए। दो साइड में ऐसा ऐसा करके ऐसा आया ये पूरा। मायोनीज में खाने का, चिकन में, सभी में अच्छा टेस्ट है। एक प्लेट में डाल के ऐसा बंद करके रखेगा। दूसरा बार भी ऐसा बनाता है, बाकी पूरा मैं ऐसा बनाता है। थोड़ा मैदा डाल के ऐसा मिलता है। ये जल्दी बनाने का आता है, ये घर में बना इसी बनाता है। ये 3 और 4 2 और 3 मिनट में बनाता है, ज़्यादा टाइम नहीं चाहिए। कि पूरा मैं बनाया इसी तरह रखा। 11-12 तक मिलता है, मुझे उतना मिला, 12 तक मिला। सॉफ्ट है पूरा, ये ऐसा रहेगा देखो, सॉफ्ट है, कितना अच्छा है, सॉफ्ट है। इस रेसिपी ज़रूर बनाओ, अच्छा है तो सब्सक्राइब करो और शेयर करो।